मैं बिल्ला हूँ। कल तक सिर्फ शरारती था, आज जिम्मेदार बन गया। मेरी बिल्ली ने 4 नाहे बच्चों को जन्म दिया। मैं पुरानी टोकरी हूँ, कितनी बार खाली रही, आज भारी हूँ। इन 4 जिंदगियों की गर्मी मुझे रात भर जला रहा, क्योंकि नींद से ज्यादा जरूरी सुरक्षा होती है। I am an old piece of cloth. Sometimes I was a mop today. मैं बस कोना हूँ, हिला नहीं, बोला नहीं, पर जब घर में नई जिंदगी आती है तब चुप रहना ही सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है।